गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, इट इज़ क्लास नंबर 3 ऑफ चैप्टर नंबर 1 विच इज सेट. इन प्रीवियस क्लास वी हैड डन द इंट्रोडक्शन ऑफ सेट एंड देयर रिप्रेजेंटेशन. देयर आर टू फॉर्म्स ऑफ रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट्स. दोज वर फर्स्ट वाज रोस्टर और टेबलर फॉर्म एंड सेकंड वाज सेट बिल्डर फॉर्म. एंड बेस्ड ऑन दोज टू फॉर्म्स वी हैड डन एक्सरसाइज 1.1. Now move on to next topic, which is types of sets. Let us see what are the type of sets. Yes, these are types of sets. First one is the empty set, and this set is also known as null set or void set. Null set or void set. That means a set which does not contains any element. That set is known as empty set, null set or void set, and is represented by this curly bracket or phi. Just keep in mind, you don't have to put curly bracket around this phi. The phi itself is known as the null set, right? तो जबकि आपने ये जो कर्ली ब्रैकेट है इसके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं है, इसको भी हम नल सेट के लिए रिप्रेजेंट करेंगे एंड एज वेल एज बाय द फाई. फॉर एग्जांपल, ए इज द सेट ऑफ एक्स इज सच दैट एक्स इज ग्रेटर देन 1 बट लेस देन 2 एंड एक्स बिलोंग्स टू एन. तो देखो इसके अंदर दिस इज सेट बिल्डर फॉर्म. अगर मैं इस फॉर्म को रोस्टर फॉर्म में लिखूंगा तो क्या आ जाएगा? 1 से तो एक नेचुरल नंबर है, x इज नेचुरल नंबर एंड विच इज ग्रेटर देन 1 एंड लेस देन 2. ऐसा कोई भी नेचुरल नंबर नहीं है जो कि ग्रेटर देन 1 एंड लेस देन 2 है. सो दिस सेट इज नल सेट phi. तो a इज इक्वल टू phi. तो दिस काइंड ऑफ सेट इज नोन एज नल सेट, एम्प्टी सेट और वॉइड सेट. नाउ नेक्स्ट वन इज फाइनाइट एंड इनफाइनाइट सेट. फाइनाइट सेट्स आर दोज इन विच a set which is empty or empty set consists of a definite number. Finite set are those a set which is empty or consists of a definite number of elements. Ya to wo empty set hona chahiye ya definite elements. Kuch na kuch matlab empty set matlab uske andar koi bhi element nahi hai, yani ki zero number of elements hai. To zero ek count hota hai, to isliye uske andar bhi kuch na kuch count ho sakta hai, to that is finite. तो एम्प्टी सेट को भी हम फाइनाइट सेट बोलेंगे. और कंसिस्ट ऑफ अ डेफिनेट नंबर ऑफ एलिमेंट इज कॉल्ड द फाइनाइट सेट, अदरवाइज इट इज इनफाइनाइट. जैसे लेट अस टेक एन एग्जांपल, लेट डब्ल्यू बी द सेट ऑफ डेज इन अ वीक, देन डब्ल्यू इज अ फाइनाइट सेट. जैसे हम डब्ल्यू इज द सेट ऑफ डेज इन अ वीक, तो आपके पास 7 डेज हो गए, मंडे ट्यूजडे वेडनेसडे सब, राइट? तो दैट इज फाइनाइट सेट, क्योंकि उसमें 7 नंबर ऑफ डेज हैं, फाइनाइट काउंट हो सकता है, दैट इज फाइनाइट. एंड फॉर इनफाइनाइट सेट, लेट जी बी द सेट ऑफ पॉइंट्स ऑन अ लाइन, देन जी इज इनफाइनाइट. अब कोई भी लाइन है उसमें मैं पॉइंट काउंट करना चाहूँ तो दैट इज इनफाइनाइट पॉइंट्स, तो दैट इज इनफाइनाइट सेट. नाउ नेक्स्ट इज इक्विवेलेंट सेट. इक्विवेलेंट एंड इक्वल सेट्स. इक्विवेलेंट सेट्स आर दोज व्हिच हैव सेम नंबर ऑफ एलिमेंट्स. That is, suppose A is the set of elements 1, 2, 3, 4 and B is the set of A, B, C, D. So in these two cases, you can see that the number of elements in set A is equal to the number of elements in set B. Those are equal to 4. There are 4 elements in those two sets. So these sets are known as the equivalent sets. Whereas the equal sets means two sets are said to be equal if they have same elements. They have same element होना चाहिए. तो that is, if A is the set of letters of the word teens, तो teens के अंदर set of letters क्या है? T-E-N-S. And B is the set of letters of the word nest, N-E-S-T. तो इसके अंदर भी T-E-N-S वही letters use हुए हैं. तो that means these two sets A and B are equal to, that is set A is equal to set B. And next one is a disjoint set. Two sets are said to be disjoint if they have no common element.
Let us take example. An example: A is the set of elements 2, 4, 6, 8, and B is the set of elements 1, 3, 5. So in this case, you can see that there are no elements common in these two sets. So A intersection B, इसमें कोई भी element हमारे पास common नहीं है. तो that is, these two sets are disjoint sets. ये A intersection B, ये अभी आपने पढ़ा नहीं है, तो इसलिए मैं अभी नहीं बताऊंगा. तो ये it will be taken in the later part of this chapter. Okay, now based on these definitions, we have now examples which is given in our textbook, which is example number 6. Let us see example number 6 of this textbook. Example number 6 is, state which of the following sets are finite or infinite. So first is, x is such that x belongs to n and x minus 1 and x minus 2 is 0. The first case is example number 6. It is, the question is given by, x is such that x belongs to n and x minus 1, x minus 2 equal to 0. So that means x is equal to 1 and 2. X is equal to 1 and 2. So state which of the following is finite and infinite. So let this is A set. The A is equal to set of 1, 2. Or since there are two elements in this set, so this is finite. Next one is, it was first part. Second part is, x is such that x belongs to n and x square is equal to 4. So when x square is equal to 4, so x is equal to plus minus 2. Let this is set B. So B is equal to set of 2. अब इसमें मैंने negative क्यों नहीं लिया? Negative इसने लिया कि because it was x belongs to n. देखो x square is equal to 4 है, तो इसमें दो possible है. X की दो possible values हैं, 2 और minus 2. क्योंकि आप 2 का square भी करेंगे तो भी 4 होता है, minus 2 का square करेंगे तो भी 4 होता है. There are two possible values, 2 and minus 2. Since x belongs to n, so minus 2 is rejected. So set B is set of 2. Or which kind of what kind of set is this? This is again finite set. Now third case is, x is such that, let's see, is equal to, x is such that x belongs to n and 2x minus 1 is equal to 0. So that means when 2x minus 1 is equal to 0, so x is equal to half. Or isme dekho, isme x is equal to half aya, but x belongs to n. X jo hai natural number ko belong kar raha hai, jabki x jo hai natural number ko belong nahi kar raha hai. This does not belongs to n. So C is phi, null set. Aur null set abhi maine bataya aapko ki that is known as finite set. इसमें जीरो नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं, तो दैट इज फाइनाइट. थर्ड फोर्थ केस इज, एक्स इज सच दैट, लेट इट इज डी सेट. एक्स इज सच दैट एक्स बिलोंग्स टू एन एंड एक्स इज प्राइम. तो एक्स इज प्राइम, तो डी को एक्स इज प्राइम नंबर्स 2, 3, 2, 3 ऐसे हो गया, 5, 7, 11 एंड इस तरह से बहुत सारे. तो व्हाट काइंड ऑफ सेट इज दिस? दिस इज इनफाइनाइट सेट. दिस इज इनफाइनाइट. इसमें तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ ऑड प्राइम नंबर हो सकते हैं, तो विच इज इनफाइनाइट. दिस इज इनफाइनाइट सेट. एंड फिफ्थ पार्ट इज, let it is E. E is the set of elements. X is such that X belongs to N and X is odd. So this is set builder form. इसको हम roster form में लिखते हैं. तो odd number, तो 1, 3, 5, 7 and so on up to infinity. तो that is again an infinite set. So that was example number 6.
Now move on to next example, which is example number 7, again given in our textbook. Example number 7 is seventh example is find the pair of equal sets if any give reasons. अब देखो, A is set of 0 दिया हुआ है, B दे रखा है हमारे पास, B is given by x is such that x is greater than 15 and x is less than 5. Greater than 15 or less than 5? Greater than 15 or less than 5, that is 5. नल सेट है, इसके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं होगा जो 15 से ग्रेटर हो और 5 से लेस हो. फिर सी इज एक्स इज सच दैट एक्स माइनस 5 इज इक्वल टू 0, तो विच इंप्लाइज ये सेट क्या हो जाएगा, दिस इज सेट ऑफ 5, एक एलिमेंट होगा इसमें 5, एक्स इज इक्वल टू 5 आ जाएगा. एंड डी एक्स इज सच दैट एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 25, तो ये सेट बिल्डर फॉर्म है, तो इसको मैं रोस्टर फॉर्म में लिख देता हूँ, दिस इज माइनस 5 एंड 5. एंड ई इज द सेट ऑफ एलिमेंट्स, ई क्या है, एक्स इज सच दैट एक्स इज पॉजिटिव इंटीजर, एक्स बिलोंग्स टू जेड पॉजिटिव. अब ये भी देख लेंगे आप, दैट स्टैंड्स फॉर पॉजिटिव इंटीजर, एक्स बिलोंग्स टू जेड पॉजिटिव, रूट ऑफ पॉजिटिव रूट ऑफ इक्वेशन है एक्स स्क्वायर माइनस 2x माइनस 15 इक्वल टू 0. अब इसको सॉल्व करते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस 2x माइनस 15 इक्वल टू 0, तो दैट इज x माइनस 5 इंटू एक्स प्लस 3, 15 के फैक्टर्स जिनका डिफरेंस 5 थ्री जब 15 होगा ना, तो x प्लस 3 इक्वल टू 0, तो x इज इक्वल टू 5 एंड x इज इक्वल टू माइनस 3. बट इसमें था हमारे पास कि x इज सच दैट पॉजिटिव इंटीजर, तो पॉजिटिव इंटीजर इसमें 5 है, तो दैट मीन्स e सेट इज सेट ऑफ 5. अब इसमें देखिए, हमने सारा डिटेल लिख दिया, इसमें a सेट है सेट ऑफ 5, सेट ऑफ 0, सेट ऑफ 0, a इज द सेट ऑफ 0, हाँ ए इज द सेट ऑफ 0, ये है ही हमारे पास. सेकंड में नल सेट है 5, थर्ड में आपके पास 5 एलिमेंट है, इसके अंदर जो है दो एलिमेंट है माइनस 5 एंड 5, और लास्ट वाले में आपके पास ओनली 5. तो आप देख सकते हैं, यू कैन ऑब्जर्व दैट सी एंड ई आर इक्वल, यानी कि देर आर टू सेट्स हियर, यू कैन सी दैट हियर वी ऑब्जर्व दैट C is equal to E. Set C is equal to set E. So C is equal to E. So those are equal sets. Now, example number 8. Again, which is given in our textbook. Which of the following pair of sets are equal? Justify your answer. So ye to main aapko orally एक्सप्लेन कर देता हूं. चलो देखते हैं कि विच ऑफ द फॉलोइंग पेयर ऑफ सेट्स आर इक्वल, जस्टिफाई योर आंसर. फर्स्ट पार्ट इज एक्स द सेट ऑफ लेटर्स इन एलॉय, ए डबल एल ओ वाई, तो एक्स इज इक्वल टू सेट ऑफ, दे सेट बिल्डर फॉर्म था, तो मैं इसको लिखूंगा रोस्टर फॉर्म में, ए एल ओ वाई. एंड बी क्या है, बी इज द सेट ऑफ, एंड बी इज द सेट ऑफ लेटर्स इन लोयल, इन वर्ड लोयल, तो इसमें बी इज द सेट ऑफ एलिमेंट्स, इसमें एल आ गया, ओ आ गया, वाई आ गया और ए आ गया, एल तो रिपीट हो गया ना, उसको हम एक ही बार लिखेंगे. तो देखो इसमें एक्स और बी जो है इक्वल है, तो हियर यू कैन सी दैट सेट एक्स इज इक्वल टू सेट बी, सेम एलिमेंट्स हैं और सेम नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं. एंड इट वाज फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट इज गिवन बाय ए इज इक्वल टू एन इज सच दैट एन बिलोंग्स टू जेड
एंड एन स्क्वायर इज लेस देन इक्वल टू फोर. दिस फॉर्म इज सेट बिल्डर फॉर्म. इसको मैं रोस्टर फॉर्म में लिख देता हूँ. एन सच दैट एन बिलोंग्स टू एन, यानी कि इंटीजर को ये रिप्रेजेंट करता है और एन स्क्वायर इज लेस देन फोर. तो एन स्क्वायर इज लेस देन इक्वल टू फोर. तो एक तो आ जाएगा माइनस टू, एक आ जाएगा माइनस वन, फिर जीरो, वन और टू. देखो आप इसमें चेक करके देखेंगे माइनस टू का स्क्वायर वो लेस देन इक्वल टू फोर होता है, माइनस वन इज लेस देन फोर होता है, जीरो लेस देन फोर, वन अगर टू रखेंगे तो फोर हो जाएगा, अगर मैं माइनस थ्री रख देता तो ये नाइन हो जाता जो इससे ग्रेटर आ जाता. तो ये इसको सेटिस्फाई करे. तो एन बिलोंग्स टू जेड, ये सारे इंटीजर्स हैं तो ये सेट आ गया. एंड बी क्या है, बी इज द सेट ऑफ एक्स इज सच दैट एक्स बिलोंग्स टू रियल नंबर एंड एक्स स्क्वायर माइनस थ्री एक्स प्लस टू इक्वल टू जीरो. तो रियल नंबर है, इसको मैं फैक्टराइज कर देता हूँ एक्स माइनस टू इंटू एक्स माइनस वन इक्वल टू जीरो. तो इससे हमारे पास विच इम्प्लाइज एक्स इक्वल टू वन एंड टू. तो इट मीन्स सेट बी इज सेट ऑफ रियल नंबर, ये दोनों ही रियल नंबर है, तो सेट ऑफ वन टू. तो हेयर यू कैन सी दैट हेयर ये ए ये है और बी ये है, दोनों इक्वल सेट नहीं है. तो ए डज नॉट इक्वल टू बी. तो बेस्ड ऑन दीज एग्जाम्पल्स नाउ यू हैव टू डू एक्सरसाइज एक्सरसाइज 1.2. नाउ यू हैव टू डू एक्सरसाइज 1.2. दैट्स ऑल फॉर टुडे. थैंक यू.